अज़हार लैल बजे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबियाई वल मुरसलीन خير المبشرين والمنذرين شفي المذنبين والمجرمين المخاطب بالطه والياسين النبي المؤيد والرسول المصدق ابو القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين صلوات الله اللهم صل على محمد وآل محمد محمد وآل محمد کا عظیم خالق اس عظیم بارگاہ میں ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے ہم سب کے پرسے کو قبول فرمائے ہمارے لائق فرشتہ جہاں پر تیری کریم دے جو بھی حاجت جو بھی سوال لے کر آئی ہیں جھولیاں بھر کر اپنے گھروں کو واپس جائیں بار الہٰ تو جس فرشتہ کا واسطہ جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما جو بے اولاد ہیں بیوی رباب کی جڑی گوشت کے صدقے سے انہیں نیک اولاد عطا فرما اور جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک اور صالح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما بار الہٰ تو جس فرش ازا کا واسطہ بانیان مجلس حاضرین مجلس ذاکرین مجلس سب کے علم معرفت اور رسل ولایت میں اضافہ فرما خصوصی دعا سب مل کر آمین کہیے گا کسی بھی علی والے کو اس وقت تک موت نہ آئے جب تک کہ وہ روضہ امام حسین پر جا کر خود روضہ امام حسین کی زیارت کر رہے ہیں میرے مالک جہاں جہاں بھی عزاداری برپا ہے جہاں جہاں بھی مجالس برپا ہے تمام شیعان حیدر کرار کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا پروردگار عالم تمام جوانوں کو سلامت رکھنا پروردگار عالم جہاں جہاں بھی جلوس برآمد ہو جہاں جہاں بھی عزاداری برپا ہو اس جگہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا اور یہ عزاداری اسی طرح جاری و ساری رہے اور آخری دعا کہ میرے مالک ہم وارث کے ہوتے ہوئے بھی لاوارث ہیں تو تمہارے وارث کے ظہور میں جلد تعجیل فرما اور ہمیں ان کے جانثاران میں شمار فرما دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات پڑھا اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اذان اذان سید الشہداء ایام اذان کی ابتدا ہو چکی اذان خانے کی آج پہلی مجلس ایام اذا کا سلسلہ شروع ہو گیا یہ دن فضائل بیان کرنے کے دن نہیں بلکہ یہ زہرا کو ان کے لال کا پرسہ دینے کے دن ان دس دنوں میں مجالیس برپا کرتے ہیں مجالیس میں آ کر سیدہ کو ان کے لال کا پرسہ دیتے ہیں لیکن میں یہی کہوں کہ بی بی اپنے پرسہ ادا پھر بھی نہیں ہوگا تو یہ دس دن وہ دن ہیں کہ فضائل جب سنتے ہیں نا تو امیر بن کر سنے جاتے ہیں لیکن یہ دس دن وہ دن ہیں کہ جب کوئی آپ کو دیکھے تو یہ کہے کہ اس شخص کا کوئی بڑا نقصان ہو دور سے دیکھ کر پتہ چلے کہ یہ حسین کا زادہ کنیزان سید الشہداء یہ تو شیعان حیدر کرار زندگی کے کسی لمحے میں بھی حسین کی یاد سے غافل نہیں ہوتے لیکن جب بھی کسی غریب کو مسافر کو شہید کو دیکھتے ہیں نا تو اپنے شہید اعظم کو یاد کرتے ہیں پانی پیتے ہیں تو حسین کی پیاس کو یاد کر لیں ایسا ہی ہے نا کہتے ہیں نا جب بھی پانی پیو حسین کی پیاس کو یاد کرو اور حسین کے قاتلوں پر لعنت بھیجو یہ بھی عبادت لیکن جب محرم کا چاند نظر آ جاتا ہے نا تو پھر غم و عالم کی حد نہیں رہتی بس سوائے مجلس و ماتم کے کسی کام میں دل نہیں لگتا کسی کام کو دل ہی نہیں چاہتا اور دیکھیے یہی محبت کی پہچان ہے جھوٹے ہیں وہ لوگ جو محبت حسین کا دعویٰ کرتے ہیں اور بغیر کسی مجبوری کے وہ غم حسین کو بھول کر دنیا کے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں خوشیاں مناتے ہیں عیش و عشرت کرتے ہیں آرام و راحت کے دن گزارتے ہیں یہ خبر نہیں ہوتی کہ آج کون سی تاریخ ہے کس کے غم کی ہم مسلمان ہی میں بھی ایسے لوگ ضرور ہیں لیکن ہمارے یہاں تو بڑے سے بڑے غم کی ابتدا ہے کئی زانے سید الشہداء
ये मजलिस हुसैन, ये फर्श हुसैन, यही वो मजालिस हैं, यही वो फर्श है जहाँ से हमें सब कुछ अता होता है, जहाँ से हमें सब कुछ मिलता है, इज्जत भी मिलती है, दौलत भी मिलती है, नेमतें भी मिलती हैं, औलाद भी, दुनिया की हर नेमत इन्हीं के सदक़े से मिलती है, क्योंकि परवरदिगार आलम ने सारी कायनात ही इनके सदक़े में खल्क की है। कनिजाने सैयद शहदा, रात ही आपने मुहर्रम का चांद देखा। मदीने के लोग कहा करते थे कि जब मुहर्रम का चांद नमूदार होता था तो हम इस चांद को देखने के लिए आसमान पर ये चांद नहीं देखते थे, बल्कि जाफर सादिक के घर से रोने की आवाज़ें बुलंद होती थी और हम समझ जाते थे कि मुहर्रम का चांद नजर आ सितारा ने मजलूम करबला, ये आखिरी चांद है जो बहन भाई ने साथ मिलकर, अब जो चांद आएगा भाई करबला के दश्त में प्यासा सो रहा होगा और बहन कूफा और शाम के बाजारों में सरबराह। ज़दारा ने माँ दिल खोल कर पुरसा दीजिएगा, अभी तो पुरसे की इब्तदा है। हुसैन को रोने में शर्म महसूस ना किया करें, खुदा की कसम बहुत कीमती है आपके ये आंसू, कितने खुश नसीब हैं आप के हुसैन की माँ चल कर आती है अपने लाल का पुरसा लेने के लिए, और जब आंख से ये आंसू बहते हैं ना तो सैयदा के रुमाल में ये आंसू जाते हैं, और बीबी इन रुमाल में आंसुओं को लेकर हुसैन के पास आती है और कहती है उठ हुसैन मैं तेरे जख्मों का मरहम लेकर। अजर को मिल अल्लाह, खुदा किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम हुसैन के। हज़रत ने मजलूम करबला, ये बड़ी क़यामत के दिन, बड़ी मुसीबत के दिन, 28 रजब को हुसैन ने मदीना छोड़ा। मैंने आसानी से कह दिया, आपने आसानी से सुन लिया, लेकिन कोई हुसैन के दिल से पूछे कि किस तरह से हुसैन ने मदीना छोड़ा। जब 28 रजब का दिन आया, मेरे मौला ने जब सफ़र मदीना का कस्त किया ना, तो एक मरतबा अब्बास को करीब बुला के कहते हैं अब्बास सफ़र पर जाना है, चलने वालों की फहरिस्त को तैयार कर। गाजी ने कागज़ लिया, कलम से लिखना शुरू किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और क्या लिखा, नसरुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। हुसैन की नज़र पड़ी, मेरे मौला रो के कहते हैं अब्बास हम जंग करने के लिए नहीं जा रहे, अब्बास हम तो नाना के दीन को बचाने के लिए जा रहे हैं, इस जुमले को काट कर लिखो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। चलने वालों की फहरिस्त तैयार हो रही है, हुसैन फरमाते हैं अब्बास मेरा नाम लिखो, अब्बास अपना नाम लिखो, अब्बास मेरे बेटों के नाम लिखो। अब जो हुसैन ने कहा ना अब्बास लिखो, ज़ैनब बिनते अली असीरे शाम, अरे ज़ैनब का नाम आना था, वफा के परवरदिगार के हाथ से कलम छूट गया। रो के कहते हैं मौला, अरे क्या ज़ैनब भी, मौला ज़ैनब भी साथ जाएंगी। हुसैन कहते मैं इमाम वक्त हो के तुम्हें हुक्म देता हूँ ज़ैनब का नाम लिखो, लिखो ज़ैनब बिनते अली असीरे शाम। कनिजाने सैयद शहदा, बहन भाई का रिश्ता भी बड़ा अजीब रिश्ता, किस तरह से अब्बास ने ज़ैनब का नाम लिखा, दाया हाथ आंखों पर रखा, बाएं हाथ से कलम को संभाला, अरे ज़ैनब का नाम लिखना शुरू किया, जे कहीं ये कहीं नून कहीं बे कहीं लिखा। अब जो हुसैन ने देखा कहा शाबाश अब्बास, जिस तरह तूने ज़ैनब लिखा इसी तरह से ज़ैनब सफर करेगी, कभी करबला जाएगी, कभी शाम जाएगी, कभी ज़ैनब कूफा जाएगी। अजर को मिल अल्लाह, खुदा किसी गम में न रुलाए सिवाय गम हुसैन के। बस अज़ादारा ने इमाम फहरिस्त तैयार हो रही है, अब हुसैन कहते हैं अब्बास मेरी बेटियों के नाम लिखो, लिखो फातिमा कुबरा। इधर सकीना जो हुसैन की गोद में बैठी थी कहती है जल्दी से चचा लिखो फातिमा सुबरा, अरे सुबरा का नाम आया, हुसैन की आंखों से आंसू आ रहे, सकीना सुबरा साथ नहीं जा रही। जब बीबी उम्मे रबाब अब्त के बाद हुसैन के घर आई है ना,
तो जौजा बनकर नहीं कनीज बनकर आई थी। दहलीज पे आके कहती है जौजा बनकर नहीं आई बल्कि कनीज बनकर आई हूँ, मुझे बताओ अरे सैयदा की बेटी का हुजरा कहाँ है। अरे जैनब के हुजरे में आई, बड़े अदब से सलाम किया। एक मरतबा जैनब ने एक जुमला कहा था कि जितने प्यार से आपने मुझे सलाम किया है, फातिमा ज़ुहरा रबाब की गोद में देकर कहा था रबाब आज से ये मेरी अमानत, आज से ज़ुहरा की परवरिश तुम करोगी। लेकिन जब खुदा ने रबाब की आगोश में सकीना दी, सकीना दुनिया में आई, एक मरतबा ज़ैनब खैमे में आके कहती है रबाब मेरी अमानत मुझे वापस दे दे। मैं रबाब रोके कहती है क्यों बीबी, अरे क्या मुझसे कोई खता हो गई। ज़ैनब ने कहा खता नहीं हुई रबाब, अब तेरी औलाद हो गई। अरे जब अपनी औलाद हो जाती है कोई पराई औलाद को प्यार नहीं। बीबी रबाब ने कदमों पर हाथ रख दिया, बीबी मैं सकीना को गोद में लूं या ना लूं, लेकिन ज़ुहरा को कभी यतीमी का एहसास ना होने दूंगी। अज़ादारन इमाम, अरे रबाब हमेशा ज़ुहरा को सीने से लगा के रखती और हुसैन सकीना को सीने से लगा के रखते। एक मरतबा जब हुसैन घर में आए, सकीना को सीने से लगाया, ज़ुहरा ने करीब आके के जुमला कहा था बाबा बाबा सकीना बहुत प्यारी है, बाबा क्या मैं आपकी प्यारी बेटी नहीं। अज़ादारों बात को चाहने वाली बेटियां, हुसैन ने रोके के जुमला कहा था ज़ुहरा। हुसैन एक मरतबा आंखों में आंसू आए, मेरे मौला खड़े हो गए, रोके कहते हैं ज़ुहरा अरे तू मेरी बहुत प्यारी बेटी, लेकिन ज़ुहरा मैं तुझे इसलिए अपने सीने की आदत नहीं डालता, ज़ुहरा तेरा बाबा करबला चला जाएगा, तू मदीने में रह जाएगी। एक मरतबा ज़ुहरा खड़ी हो गई, दामन झाड़ के कहती है बाबा अब यकीन हो गया खुदा किसी को यतीम न करे, अगर मेरी माँ होती मुझे तनहा छोड़कर मदीने ना जाती। एक मरतबा हुसैन ने कलेजा थामा, कहा ज़ुहरा बाबा को माफ कर देना, ज़ुहरा मेरी मजबूरी है मैं तुझे साथ नहीं ले जा सकता। ज़ुहरा ने कहा बाबा कौन सी मजबूरी। एक मरतबा मेरे मौला रोके कहते ज़ुहरा तू मेरी माँ ज़हरा की शक्ल है, अरे मैं नहीं जानता, मैं नहीं चाहता कोई कोई बाजार में कहे वो देखो सैयद आ रही है, वो देखो ज़हरा आ रही। अजरों को मिल अल्लाह, खुदा किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम हुसैन के। बस अज़ादारन इमाम, ख़त्म कर दिए मैंने मसाइल। ज़ुहरा की हवेली के 40 दरवाज़ों की चाबियां आ गई ज़ुहरा के हाथों पर, काफिला चलने के लिए तैयार हो गया। एक मरतबा ज़ुहरा कहती है नानी उम्मे सलमा मुझे मरकज़ी दरवाजे पर ले चलो, मैं देखना चाहती हूँ मुसाफिर किस तरह परदेश। आके दरवाजे पर बैठ गई, आपका चलना शुरू हुआ। जब पहली सवारी गुजरी कहा नानी ये किसकी सवारी, ये कहा ज़ुहरा ये तेरे चचा पास की सवारी। ज़ुहरा की आवाज आई चचा पास, जो ज़ुहरा तेरे कुछ नहीं लगती वो तुझे सलाम के। अब दूसरी सवारी आई, कहा नानी ये किसकी सवारी है, कहा कासिम की सवारी, कहा भैया कासिम। ज़ुहरा का आखिरी सलाम, अज़ादारा ने इमाम तीसरी सवारी आई। अरे भाइयों वाली बहने कलेजे पे हाथ रख के सुनना, ज़ुहरा ने कहा ये किसकी सवारी। उम्मे सलमा खामोश है, ज़ुहरा तड़प के कहती है नानी जल्दी बताओ मुझे मेरे भैया कब्र की खुशबू आ रही। उम्मे सलमा ने रोक के कहा ज़ुहरा ये तेरे भाई अली अकबर की सवारी। एक मरतबा ज़ुहरा खड़ी हो गई, भैया अकबर जरा देर घोड़े से नीचे आ जाओ। अकबर घोड़े से उतरे, बहन ने भाई के गले में बाहें डाली। रिवायतें कहती है बहन भाई रोते रोते गश कर गए। अरे जब कोई देर गुजरी मेरे मौला ने कहा अब्बास जाओ जाकर अकबर को बुला लाओ। अब्बास आए हैं, अज़ादारा ने इमाम अरे ये मंजर मेरा मौला देख ना सका। वापस आके कहते हैं मौला आप खुद अली अकबर को बुला लीजिए, मैं ये मंजर नहीं देख।
अब जो हुसैन आए हैं ना, क्या देखा, बहन भाई वश में पड़े हैं, दोनों को गश से जगाया। अज़ादारा ने इमाम सुमरा कहती है, बाबा सफर पे जा रहे हो, मुझे यकीन है जब आप आएंगे सुमरा जिंदा ना होगी। बाबा मेरी एक वसीयत सुनते जाइए। हुसैन कहते हैं, सुमरा कहो क्या वसीयत है। सुमरा कहती है, बाबा जब आप लौट के आए ना, कोई आए या ना आए, तीन रिश्तेदार मेरी कब्र पे ना आए। कहा सुमरा कौन से रिश्तेदार। कहा एक मेरा भैया अली अकबर, दूसरा मेरा चाचा अब्बास। अब सुमरा ने चादर संभाली, वापस जाने के लिए पलटी। हुसैन ने कहा, सुमरा रुक जा, तूने तीन रिश्तेदारों का नाम लिया, सुमरा तीसरे रिश्तेदार का तो बता दी जा। अरे सुमरा आगे बढ़ी, बाबा के गले में बाह डाल के कहती, बाबा नाराज ना हो ना, हो सके तू भी मेरी कब्र में, हो सके तू भी मेरी कब्र पर ना ना। हुसैन कहते, सुमरा तूने अपनी सुनाई, अब बाबा की भी सुनती जा। सुमरा, बाबा वादा करता है, कोई आए या ना आए, हुसैन नहीं आएगा। सुमरा तेरा बाबा मारा।